रूपम जी, आज हम आपके लिए शायरी का रिंगटोन वीडियो लेकर आए हैं। रूपम जी, दुआ है खुदा से आप यूं ही मुस्कुराना, दुआ है खुदा से आप यूं ही मुस्कुराना, आंखों में अपनी कभी नमी न लाना, आंखों में अपनी कभी नमी न लाना। माना कि जिंदगी की राहों में कांटे होंगे मगर, माना कि जिंदगी की राहों में कांटे होंगे मगर, हम हाथ रख देंगे संभल कर निकल जाना, हम हाथ रख देंगे आप संभल कर निकल जाना। रूपम जी, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा रूपम जी।